हेलो दोस्तों, नमस्कार। आशा करते हैं आप सब बिल्कुल सही हैं और मेरे वीडियो को आप लोग थोड़ा सा आगे बढ़ाइएगा और सपोर्ट कीजिएगा। दोस्तों, फिर आज एक नया टॉपिक लेकर आए हुए हैं आप सबके बीच में। तो दोस्तों, अभी के जो समय बदलते समय में सर्दी जुकाम खांसी, गले में खराश का होना और नाक का बहना, बार बार छींक का आना, तो उसके लिए हम एक कप सिरप आप लोग को सिलेक्ट करेंगे। तो मेरे हाथ में एक कप सिरप है, डाबर का हनी टच हर्बल कप सिरप। तो आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं डाबर का हर्बल हनी टच कप सिरप, तो एक बार इनको 1 चम्मच करके दिन में 2 टाइम लेना है डाबर का हनी टच, और आपको बहुत ही फास्ट रिलीफ मिलेगा खांसी में और बहुत ही आरामदायक कफ सिरप है।